800 टका में पीस 800 सेटा हाजिरा गंजाटा रोज आसिलटा पूरा हाजिराटा ये मु नेली एटा किलो रेट रे किलो रेट रे केते टका केजी पडुची ना एडी 500 टका पड़ जाउ 500 टका केजी पड़ जाउ ना आगे 300 टका 350 टका थिला आ उडी पहाड़िया कुड़ा उली लांती उल्ला पर रेट ए रज उपलक्षे बहुत गोडलेनी आ आस्ते आस्ते पूरा कमी जिवो रज भाई कमी जिवो एटा केते पीस 500 एटा देई नाही देखि नाही केते रेट 1050 किलो 250 पीस 500 टका रहउची हंस 600 400 टका देकी माउसी किणी जंती रज रेट अछि सेटा 700 टका 700 टका जय जगन्नाथ सागवान मु फाइनाली पहुंच जाइए आम बांसपाड़ मार्केट जोटा कि आम केन्दुझर जिला बांसपाड़ ब्लॉक रे ही रोचे आटा गुरुवार दिन लगी था सांग मैंने आ सका संध्या तक मार्केट टी लगी था आउ ये रज उपलक्षे सांग मैंने रज पहुँचा हो जाइए आर हप्ताठू आम रज स्टार्ट हो सो चलतु आज आम देखा आम बांसपाड़ मार्केट रे जोटा कि आम पहाड़िया कुकुड़ा हाट कोते मात्रा कौन केमती रेट अच्छी आउ कौ क्वालिटी सब आसी आपको देखा जाऊँगी सो फाइनाली सांग मैंने भिड़ सका सका लगिगलानी आपण मैंने देखिपे आउ वर्षा टिके होता सांग मैंने हल्का फुल्का होती वर्षा आउ बहुत मात्रा रे भिड़ मध्य लगिगलानी जेहेतु रज सब लोक मैंने आसुचंती सौदा पाई आउ चलतो देखा पहाड़िया कुकुड़ा हाट कौन केमिति रेट अच्छी आउ बहुत दिन है वीडियो आसु नथिला सांग मैंने चैनल रे प्रॉब्लम थिला सेथिपई बांसपाड़ हाटटी सांग मैंने आमर सकाळु संध्या तक लगी थाए आउ जदि आपण मैंने कुकुड़ा छेली नेबा पई चाहुचंती ताले सकाळु आसीबा पई चेष्टा करिवे सांग मैंने सकाळु जदि आसीबे भल रेट रे मिलिबो आउ 10टा 11टा भितर जदि आसीबे ताले व्यापारी हाथ रे पड़िबे आपण जो दिन भी आसुचंती कुकुड़ा छेली किनिबा पई सकाळु आसीबा पई चेष्टा करंतु 7 ରୁ 8 भितर हेल्ले भल रेट रे मिली थाए सांग मैंने आउ एटा बेसी दूर भी नहीं केन्दुझर मात्र 25 किलोमीटर बाट ए गंजाड़ केते टका छु 1200 रेट अच्छी ना देखो रेड कलर गंजा गोटे अच्छे सांग मैंने 1200 टका रेट अच्छी पुणी रज हाट को पड़े बहुत मात्रा कुकुड़ा आसते छोट साइज प्रबल आसी माउसी किच 400 टका देकी ना 400 टका देकी माउसी किणिचंती रज पाई बोधे आउटे किसी अच्छा सेपटे गंजा अच्छी से गंजाटा तुम ना भाई कार केते रेट अच्छी से 700 टका ना आ छोट गुड़ा 600 टका पीस से गंजा गुड़ाक काटुड़ा गुड़ा हूँ 600 टका पीस से गुड़ाक 500 टका पीस रोचे छोटा साइज गुड़ाक आउ साइज कुकुड़ा आज प्रबल आसी रज रज उपलक्षे पूरा क्वालिटी वाला देसी पूरा देसी जोड़ा आमर आसे पहाड़िया जंगली कुकुड़ा एपटे किसी माउसी मैंने आनी 50 टका टे अरे केते लेखा अच्छी वो गंजाटा केते टका कर 600 टका कुकुड़ा साउणी गंजा अच्छी सांग मैंने ये काटुड़ीटा 500 ये 600 अच्छी ये 500 अच्छी माउसी आनी सेपटे जोटा अच्छा मौसा अड़े के 500 ये 500 से गुड़ा मौसा के लेखा अच्छी 400 टका छोटिया गुड़ा 400 ये बड़ गंजाटा 1000 टका काका छोटरा पैसा बुई पालु नहीं एले भी बुझु हां 1000 टका अच्छी इधर थोड़ा देखो टिके केते बड़ अच्छी बड़ अच्छी इले पाठा बाकी 1000 टका रेट रहउची फोटो लागिछ ना हेदी हां अच्छी हाँ उठी गल तुम उठी गल सब उठी गल तुम गुड़ा के लेखा अच्छे 450 लगा आसो 450 रेट अच्छे सांग मैंने आमर पहाड़िया कुकुड़ा सब आउ रज उपलक्षे बहुत मात्रा आसी भिड़ अच्छी कुकुड़ा पूरा गोटे किणवाई मस्त अच्छा गंजाटा केते टका अच्छी 1200 ओ 1200 रेट अच्छी कटो ना 1200 पूरा जंगली कुकुड़ा
से काटुरीटा केते अछि मो एटा आपन कर ना केते टका करचंती 500 टका अछि ना काटुरीटा ना ढाडीटा काटुरीटा बड़ काटुरीटा हो ना काटुरीटा अछि एपटे छोट छोट उडा अछंती एडा केते लखा अछंती 350 पीस तापर डिस्काउंट हो 350 टका पीस रही आ छोट साइज प्रबल आसती रज उपलक्षे भिड़ भी बहुत जोर अच्छी एटा केते लेखा अच्छी मौसी काटुड़ी गुड़ा केते लेखा बाहर कर एगा केते लेखा दबो सेटा पहो जाला 350 भराव देखो हम उषा केते बड़ बड़ अछंती এটা 200 এটা 600 ধলাটা 600 ଅଛି এটা 200 ଟଙ୍କା ଅଛି এটা নেবা দবা কেতে দেবো ନେବା ଦେବା ହେଲେ ଏଇ 50 ଟଙ୍କା ଆଉ 250 ନାଇଁ 200 ଟଙ୍କା ରେଟ୍ କରିଛ ନା କେତେ କରିଛ 300 କହିଛ ନା 250 ଭିତରେ ହେଲେ ଦବ ওটা কত টাকা লাগা পিস রହୁଛି পিস 500 টাকা পিস এই পাহাড়ি কুকুড়া প্রবল মাত্রাରେ ଆସିଛନ୍ତି ସାଙ୍ଗମାନେ ହେଲା ଗୋଟେ ଅଛି ପୁଣି ଗୋଟେ କାଟୁନ ଅଛି ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଭିଡ଼ ଅଛି ନେଉଛନ୍ତି ମଧ୍ୟ ସେ ମଉସା ପୁରା ଲାଗି ପଡ଼ିଛନ୍ତି ଏଗୁଡ଼ା କେତେ ଲେଖା ଅଛି ପିସ୍ କେତେ ଲେଖା ଅଛି ମଉସା এটা 650 और छोट गुड़ा को ये 400 टका पीस रही बड़ साइज 600 ना 600 400 तापर पुणी डिस्काउंट हो कटिज 50 टका कटो तुम नेलोटा केते देलो ତିନିଟା किलो ना बिक्री केते टका रेट अछि 3 हां रंगुआ गंजा छुआ 300 टका रेट अछि एटा केते देलो एटा देई नाही देखि नाही केते रेट अछि को 2050 ना 1050 किलो हबो नाही रेट पूरा अलगा प्रकार कुकुड़ा रेट अच्छी ये 1050 टका साउणी गंजा सांग ना भाई जन को आनी गोटे ना आउ अच्छी आ गोटे सेटा केते अछि सेटा बेसी 700 रुपया किलो ये भी 1000 अछि हां देखो तो ये थिया फूल अछि रंगुआ गंजाटे सांग माने क्वालिटी देख पाथु ये केते रे दबो नहीं केते भीतर देई परिबो तुम केते कोन कोन एटा देई देलो देखैबो ना केते नेलु 800 ए सामने 700 देलु मते 800 कह दउ भलो व्यापार करू ना तुमडा केते अछि एटा तो रेट कोई नहीं आसी नहीं हेले भी केते टका करिछ तुमे एटा 150 को चाहिए केते दबो एक लिया तो नहीं केते टका लगा अछि गुटी पीस 3000 2000 ना दीटा जाक आपन करो 2000 अछि ना सेटा कम अछि सेटा हाजिरा गंजाटा रहउछि आसिलडा पूरा हाजिरा बॉडी वेट केते रहउ पूरा बड़ गंजाटे हो ये वर्षे रखी देला हो ना एटा 1000 है ना ये केते अछि माउसी 2000 से 2000 से भी 2000 ना 2000 पुसे हो ना 2000 टका रेट अछि तापर डिस्काउंट हो जिवो तुरंत क्वालिटी ये भी 2000 ये भी 2000 आ
ଏପଟେ ଅଛି ଖାସି ମାର୍କେଟ। ରଜ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଖାସି ପ୍ରବଳ ଆସିଛି। କୁକୁଡ଼ା କେତେ ଅଛନ୍ତି? 400-500। ଏ ଗଞ୍ଜାଟା କେତେ ରହୁଛି? 550। ଆଉ ଛୋଟ ଗୁଡ଼ା 500। କାଟୁଡ଼ି ଗୁଡ଼ାକ 500 ଟଙ୍କା। ଆଉ ଏ ଗଞ୍ଜା ଗୁଡ଼ାକ 550 ରହୁଛି। ଏପଟେ ଅଛି। ଆଉ ହିରୋ କେତେ ଅଛି ରେ? ଏଇଟା କେତେ? 850। ବାନ୍ଧିବା ନା ପୂଜା କରିବା? ରଜଟା ନା, ରଜଟା ପାଇଁ ରେଟ୍ ଅଛି। 850 ଟଙ୍କା ରେଟ୍ ଅଛି। ସେ ବି 800 ଏକା ଗୋଟେ ମାର ଛୁଆ ଦି ଭାଇ। ଆଚ୍ଛା କେତେ ଲେଖା ଅଛି ରେ? ପିସ୍ କେତେ ରହୁଛି? ପିସ୍ 500 ଟଙ୍କା ପିସ୍ ନା? ଏଇଟା 300, ଏଇଟା 400। କୁକୁଡ଼ା କେତେ ଲେଖା ଅଛି ଆଜ୍ଞା? 450। ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ 450 ପିସ୍ ରହୁଛି। ତ ଏଇ ପାହାଡ଼ି କୁକୁଡ଼ା ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଦେଶୀ ପୁରା ପିଓର ଦେଶୀ। ଆଉ ଗୋଟେ ବ୍ରଏଲର ମିକ୍ସ କିଛି ନାହିଁ। ଆଉ ପ୍ରବଳ ମାତ୍ରାରେ ଭିଡ଼ ଅଛି ଆମର ବାଂଶଗଳା ମାର୍କେଟ, ଯେଉଁଟା ଗୁରୁବାର ଦିନ ଲାଗିଥାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ। ଆଉ ସକାଳୁ ଯଦି ଆସିବେ 12ଟା ଭିତରେ କୁକୁଡ଼ା ପାଇଯିବେ। 11ଟା ଭିତରେ, 11-12ଟା ତା ଆଗକୁ ହେଲେ ଆଉ କୁକୁଡ଼ା ମିଳିବନି। ଏପଟେ ଅଛନ୍ତି ପୁଣି ଏଇ ଗୋଟେ ସାଇଜ୍ର କୁକୁଡ଼ା ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଆସିଛନ୍ତି। 400, 500, 300 ଏଇ ଭିତରେ କୁକୁଡ଼ା ପ୍ରବଳ। ଏଇଟା କେତେ ଲେଖା ଅଛନ୍ତି? 250 ଟଙ୍କା। ଇଏ ବି ଦେଶୀ କୁକୁଡ଼ା, ପୁରା ପିଓର ଦେଶୀ। ଛୋଟ ଛୋଟ ସାଇଜ୍ ଅଛନ୍ତି। କେତେ ଲେଖା ପିସ୍? 700 300। ଏଇଟା 300। ଏଇଟା କୋଉ କୁକୁଡ଼ା? ତା ବ୍ରିଡ୍ସଟା କ'ଣ? এটা দেশি ଇଏ ତ ଅଛି 300 ଟଙ୍କା ନା? ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଦେଶୀ। ଆଉ ସେ ବଡ଼ ଗୁଡ଼ା 700। ସେଇଟା ପୁରା କାଟୁରିଟା ବଡ଼ ଅଛି, 700-800 ଗ୍ରାମ କି କେଜି ଖଣ୍ଡେ ହେବ। 700 ଟଙ୍କା କରିଛନ୍ତି। ଏପଟେ ଅଛି ମେଞ୍ଚେ କୁକୁଡ଼ା ଆଣିଛନ୍ତି। କ'ଣ ମକା ବାଡ଼ି ହେଇଗଲା ବୋଲି ବିକିବାକୁ ହେଉଛ ନା କ'ଣ, ନା ରଜ ପାଇଁ ବିକୁଛ? ରଜ ପାଇଁ ନା, ରଜ ପାଇଁ ବିକ୍ରି କରୁଛ। ଆଉ ଦୋଳିଟା ହେଉଛି ନା ତମ ଗାଁରେ? ହଉଛି ନା। ହେଉଛି? କେଉଁ ଗାଁରେ ହେଉଛି କହିଦେବ ନା ସାଙ୍ଗମାନେ ଆସିବେ? ପାଟୁଳି ଯୋଉଟା। ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା, এটা ଆଜି ଉଠିବ ପୁରା। ଆଜି ଉଠିବ। ବାଂଶପାଳ ବ୍ଲକ ପାଟୁଳି ଯୋଉଟା ଆମର କୁମୁଡ଼ି ପଞ୍ଚାୟତରେ ହେଉଛି ରଜ, ଯେଉଁଟା ଆମର ବୁଲା ଦୌଡ଼ି ସାଙ୍ଗମାନେ ଯିଏ ଯଦି ଖେଳିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ପଳେଇ ଆସିବେ। ଆଉ ଏମିତି କୁକୁଡ଼ା ଯଦି ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଗୁରୁବାର ଦିନ ଆସିବେ। କିଛି ହଂସ ଅଛନ୍ତି। ହଂସ ଗୁଡ଼ା କେତେ ଲେଖା ଆଜ୍ଞା? 500 ଲେଖା। 500 ପିସ୍। 500 ଟଙ୍କା ରହୁଛି ହଂସ। ଦୁଇଟା ଅଛନ୍ତି ଗଞ୍ଜା ଗୁଡ଼ାକ। ସେ ଭିତରେ ଅଧା ଅଛନ୍ତି ନା? ଏପଟେ ଅଛନ୍ତି ପୁଣି କାଟୁଳି। କୁକୁଡ଼ା ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଆସିଛନ୍ତି। କୁକୁଡ଼ା କେତେ ଆଜ୍ଞା? 700 650 ଇଏ 700, ଇଏ 650। 600 700 ଏମିତି ରହୁଛି କୁକୁଡ଼ା ରେଟ୍। ଦେଶୀ ଏଇଟା ନେଲ ଆଜ୍ଞା ନା ବିକ୍ରି ଅଛି? ଏଟା ହଁ ବିକ୍ରି। କେତେ ଟଙ୍କା ରେଟ୍ ଅଛି? କେତେ ଟଙ୍କା ରେଟ୍ ଅଛି? ଇଏ ଟିକେ ଦୁର୍ବଳ ଅଛି, ତେଣୁକରି ତାକୁ ଖାଇବା ରେଟ୍ରେ ଦିଆଯାଉଛି। ଦୁର୍ବଳ ହେଇଯାଇଛି କ'ଣ? ଜ୍ୱର ଫର ହେଇଛି ନା କ'ଣ? ନା, ଖାଲି ତାର ମୁଣ୍ଡ ଟିକେ ମୁଣ୍ଡଟା ବୁଲଉଛି ନା? ବାଇଆ। ହେଲେ ବି କେତେ ରେଟ୍ ରଖିଛନ୍ତି? ଆପଣ ନେଲେ ସିନା ପଚାର। ନାଇଁ ହେଲେ ବି ମୁଁ ପଚାରୁଛି, ମୁଁ ପୁରା ପଚାରୁଛି ଆଜ୍ଞା, ଲୋକମାନେ ଜାଣିବେ ରେଟ୍ଟା କେତେ। ନେବେନି ମାନେ ନେଇକି ଯିବେ। ଦାମଟା କହିଦିଅ। ଦାମଟା ଖାଲି ତମେ କହିବ, ଲୋକମାନେ ଜାଣିବେ ଯେ କୁକୁଡ଼ାଟା କେତେ ଟଙ୍କା ରେଟ୍ ରହୁଛି। କୁକୁଡ଼ା କେତେ ଭିତରେ ରହୁଛି ଏଇ ହାଟରେ। କେତେ ଟଙ୍କା ଆପଣ ରଖିଛନ୍ତି ରେଟ୍? ଏଟା କହିବା ପରେ ହେଲେ ବି ଆପଣ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଦେଇପାରିବେ? 1000 1200 1500 ନାହିଁ, ଖାଲି ନେଇଗଲେ ତ ସେମାନେ ଜାଣିବେ, ଖାଲି ନେଇକି କି କରିବେ କହିବେନି। ଏ ଛୋଟ ଗୁଡ଼ା କେତେ ଅଛି ଆଜ୍ଞା? 400। ପିସ୍ 400 ରହୁଛି ନା?
देखो ये भी सावणी कलर अच्छी पूरा पहाड़िया कुकुड़ा पूरा देसी जो मैंने देसी पसंद पड़े आसवे मार्केट को 400-300 भर प्रबल कुकुड़ा एपटे निनी आसी झील हेलो कह दियो ना हेलो कह दियो हेलो ओटा केते लेखा अछि या केते लेखा अछि तीनटा को अच्छे 2400 तीनटा को 2400 कोठो आनचंती आज्ञा बरगुड़ा बरगुड़ारू आनचंती देखंतु तीनटा को 2400 टका रेट अछि पूरा गोटे साइज फीस 800 टका में फीस 800 8 3 2400 ये सब वर्तमान छोट होइछन आज्ञा सेटा केते रे नलो ये मु नेली एटा किलो रेट रे किलो रेट रे केते टका केजी पडुची ना एडी 500 टका पड़ जाउछ 500 टका केजी पड़ जाउछ ना आगरे 300 टका 350 टका थिला आ उडी पहाड़िया कुकुड़ा उली लांती उल्ला पर रेट ए रोज उपलक्षे बहुत गोडलेनी आ आस्ते आस्ते पूरा कमी जिवो रज भाई कमी जीवो एटा केते केजी हला एटा किलो 200 अछि किलो 200 आइए केते दलो ताले एटा 600 टका देछि 600 खाइबा में रोज पय आउ आइए ड्रेस पत्र किणवे बोली के मार्केट घर के पहुंच केते लगा अछि मौसा के आउ 500 550 इड़ा रोज रेट आउ जो बड़ बड़ साइज रोज सब 500 550 टका पीस रोची क्वालिटी देखो पूरा देसी और विदेशी रो मां है नहीं एटा केते नलो 500 500 और टिके भाई 1 किलो भी होने किलो भी आबो केजी खंडे हबो केजी आबो 500 टका रोची धर नहीं सारलो ना दबो एमती किसी मार्केट अच्छी देखो प्रबल मात्रार भिड़ अच्छी रज जेहेतु आउटे छेड़ी प्रबल मात्रार आसी खासी देखो कौ रेट्रे खासी आलग प्रकार तो आज वीडियो केमी लगे कमेंट सेक्शन निहाती भाव जनइबे सांग मैंने पहाड़िया कुकुड़ा हाट जोटा आम बांसपाड़ ब्लॉक रे रोचे सांग मैंने बांसपाड़ हाट जोटा गुरुवार दिन लगी थाए सकाळू आमर आसी थाए सांग मैंने 9टा 10टा भितर जदि आसबे पूरा भल रेट्रे कुकुड़ा पाइबे 8टा भितर जदि आसबे तो आहरी सस्तार मिल जिते लेट करेंगे से अनुसार से रेट बढ़ीज आमती किसी मार्केटर भ्यू अच्छी आउटे अच्छी आम छेड़ी मार्केटा आउटे अच्छी कुकुड़ा मार्केटा है पूरा सामना सामना अच्छी किणवाई किसी प्रोब्लेम ना आदि रोचे देखिए कौन केमी रेट रोचे बेपारी हाथ में जमा पड़े सांग मैंने देखिए चाहिए किणवे गाँवली लोक पाखे ठीक रेट्रे पाइबे नहीं कि बेपारी मैंने बिकुंट सब कौन केमी वीडियो लगे कमेंट सेक्शन निहाती भाव जनइबे वीडियो जब भल लगी लाइक शेयर करेंगे जमार भूलि और चैनल जो नुआ अच्छा सांग मैंने काइंडली सब्सक्राइब कर रखुँ एमती नुआ नुआ वीडियो देखापी सो रोचे सांग मैंने नेक्स्ट वीडियो पुणी देखा जय जगन्नाथ थैंक्स फॉर वाचिंग।